आज हम लोग फिर से निकल गया वीडियो बनाने के लिए। तो मैंने क्या टायर लगवाया आप लोगों को जाके दिखाते। मैंने टायर पहले ही लगवा लिया गाड़ी में, और बहुत लोग ने कमेंट में पूछा था कि फुल आरपीएम कैसे देता है। तो आगे जाके कहीं पर रुक के आप लोगों को साउंड भी सुनाएंगे, तो आप लोग वीडियो देखते रहना, ठीक है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो मैं आज कोकराझार में हूँ। तो मैंने क्या टायर लगवाया आप लोगों को जाके दिखाते हैं। मैंने गाड़ी पर पहले ही टायर लगवा लिया, और बहुत लोग ने कमेंट में पूछा था कि मतलब फुल आरपीएम साउंड कैसा आता है। तो आप लोगों को जाके सुनाएंगे एक जगह पे जाके। तो आप लोग वीडियो को देखते रहना, ठीक है। आप लोग वीडियो में बने रहना। तो मेरा फ्यूल पहले से ही है, 100 किलोमीटर रेंज दिखा रहा है। तो बाद में होगा तो डाला लेंगे गाइस, लगेगा तो डाला लेंगे बाद में। तो देखो उधर पे ट्रैफिक पुलिस। अभी शेरपांगुड़ी की साइड जाऊंगा गाइस, तो आप लोग ब्लॉग को एंजॉय करना, ठीक है। आप लोगों को आगे जाके आरपीएम भी सुनाएंगे गाड़ी का। आज बहुत ट्रैफिक है। अरे पूरा मामू है इधर पे, संभल के रहना पड़ेगा। इलेक्शन का टाइम है ना, पूरा मामू लोग रहता है। तो बारिश या क्या आएगा, आसमान भी पूरा बादल बादल हो रहा है रे। साला तो जगह भी नहीं देता। गुस्सा आता है अगर जगह नहीं देता है। तो कब से फोन मार रहा हूँ, जगह ही नहीं दे रहा था। तो देखो गाइस, अभी मैं टाउन से निकल गया, तो इधर से जाएंगे शेरपांगुड़ी की तरफ।
आप लोग बता देना गाइस कैसा कैसा कंटेंट चाहिए, मतलब कमेंट में बता देना। मेरे को भी पता नहीं रहता ना कैसा कैसा वीडियो डालता रहना है, तो आप लोग बता देना कैसा कैसा वीडियो लेके आना चाहिए। अभी देखो कोकराझार गौरांग मिल गया, कोकराझार गौरांग पार्क। आप लोग देख सकते हो राइट में गौरांग पार्क है कोकराझार का, डाउकी ब्रह्म गौरांग पार्क। तो हम लोग जाएगा सीधा डायरेक्ट। बारिश होगा रे, लगता है बारिश होगा। इसलिए जल्दी जाना पड़ेगा थोड़ा। पूरा देखो ऊपर पूरा बादल बादल है आज। तो मैं आज सुबह ही ब्लॉग बनाना चाहता था, तो अभी भी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, अभी भी 10-11 बज गया शायद। तो सुबह थोड़ा बारिश हुआ था इसलिए मैं रुक गया। तो अभी जाके बनाते हैं अच्छा सा वीडियो। सामने का एल्टो 800 वाला कुछ ज़्यादा ही भगा रहा है। स्पीड का पूरा ऊपर है रे। तो जिस दिन मेरा टायर पहुंचा था उस दिन मैंने वीडियो बनाया था गाइस मेरे फ़ोन से, तो वो वाला क्लिप इस वीडियो में ही डाल लूँगा मैं, तो आप लोग एडजस्ट कर लेना। तो चलते हैं जल्दी जल्दी। इधर तो पूरा मामूल हो गया, मामूल हो। इलेक्शन का टाइम है ना, पूरा सब जगह पुलिस ही पुलिस है, तो इसलिए मैं ज़्यादा भी नहीं निकलता।
इलेक्शन ख़त्म हो जाने के बाद पूरा ब्लॉग बनाएगा। एग्जॉस्ट लगा हुआ है ना, तो वो लोग पकड़ेगा ही पकड़ेगा। तो इधर से शेरबंगुरी ज़्यादा दूर नहीं है, शायद 6-7 किलोमीटर होगा। तो जल्दी जल्दी चलते हैं गाइस। जो मैंने टायर ऑर्डर किया था एपोलो अल्फा H1 वो पहुंच चुका है। तो मैं आज मोटो ब्लॉगिंग नहीं करूंगा, तो ऐसे ही फिटिंग में क्या क्या करेगा इसको दिखाऊंगा। तो इसका प्राइस ऑफलाइन में तो 7,400 समथिंग था, तो मैंने ऑनलाइन में ऑर्डर किया था। तो ऑनलाइन में 5,560 में मेरे को मिल गया ये एपोलो अल्फा H1 पीछे का टायर। तो लगवाते हैं गाइस। कंपनी से मिला हुआ टायर थोड़ा घिस चुका था, तो ये देखो नया। तो अभी जाके दूसरा दुकान में लगवाते हैं। उधर पे खोल नहीं सकता बोले KTM का गाड़ी, तो इधर पे आके खोला मैंने। तो अभी जाके लगाते हैं। प्रोसेसिंग का काम तो इजी है, तुम लोग को आसपास के गैरेज में ही मिल जाएगा। तो बार में लगा कर दिखाते हैं, ठीक है। तो अभी देखो गाइस, हम लोग एक जगह पे आके रुक गया। तो मैंने देखो टायर लगवा लिया एपोलो अल्फा H1। तुम लोगों ने मतलब कमेंट में बहुत सारा लोग ने एपोलो लगाने को बोला था, तो मैंने लगा भी लिया। और यही अच्छा है टायर एपोलो अल्फा H1, बहुत सारा लोग लगाता है। और बहुत सारा लोग ने कमेंट किया था कि इसका एग्जॉस्ट आवाज़ सुनाओ, तो मैं न्यूट्रल करके अभी सुनाने वाला हूँ इसका साउंड कैसा आता है। तो इसको पहले न्यूट्रल कर लेते हैं, उसके बाद पहले आइडियल साउंड सुनो। स्टार्ट करने पर कैसा साउंड आता है तो आप लोग देख सकते हो। तो अभी मैं थ्रोटल मारने वाला हूँ, ठीक है। तो आप लोग ने तो आवाज़ सुन ही लिया कैसा आता है। तो इधर पे ज़्यादा रैप नहीं करेंगे। तो आज का वीडियो यही तक था गाइस। तो आप लोगों को ब्लॉग अच्छा लगा होगा, और नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहिए आप लोग कमेंट में बता देना, ठीक है। तो टाटा बाय बाय गाइस, नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे।